तो गाइज़ आज मैं आप लोगों के साथ एक टेक्निक शेयर करूँगी। जब भी आपकी पुरानी मिर्ची मैंने यहाँ पे निकाली है, अब जब भी आप बहुत ज़्यादा मिर्ची लेके आ जाओ ना घर पे, तो आप लोग इस तरीके से मिर्ची के सारे डंडे निकाल के और उन्हें स्टोर कर सकते हो। इस तरीके से आप मिर्ची काफ़ी लंबे समय तक स्टोर कर सकते हो फ्रिज में, और वो ख़राब भी नहीं होगी। तो इस तरीके से मैं मिर्ची के सारे डंडे निकाल रही हूँ। अभी बहुत बाकी है, तो ये ख़राब नहीं होगी फ्रिज में, हफ्ता क्या 15 दिन भी ख़राब नहीं होगी।